ये हमिंगबर्ड का घोंसला है। ये हैरी ने ढूंढा है। इसमें से बच्चे निकल चुके हैं। ये दूर से मकड़ी का जाला जैसा लग रहा था। देखने में बहुत ब्यूटीफुल है। मैं और हैरी शाम को जंगल साइड गए थे। रास्ते में एक डॉग बैठा था जिसे हैरी दुश्मन की नज़र से देख रही थी। ये देखो हैरी कितनी खतरनाक लग रही है। ये बिल्कुल रानी लग रही है और इसकी पूंछ तो इसे और सुंदर बनाती है। यहाँ झाड़ियों में कुछ है। हैरी को महक लग रही है। कोई बर्ड होगी या फिर कोई स्नेक। अगर आपको भी मेरी हैरी पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। यह हमारा 19th व्लॉग डॉग ऑफ द स्ट्रीट्स।